एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और आपका आज के वीडियो में स्वागत है। और आज जो वीडियो हम लेकर आए हैं उसको स्टार्ट करने से पहले हम शाउट आउट देना चाहेंगे, नहीं बल्कि हम लोग विश करना चाहेंगे, बर्थडे विश करना चाहेंगे रितेश मराठा को। हैप्पी बर्थडे। क्योंकि कल उन्होंने कमेंट किया था कि आज मेरी बर्थडे है तो मुझे जरूर विश कीजिएगा। तो आई होप आप आने वाले आपका जितना भी टाइम है वो बहुत अच्छा आए और आप अपनी लाइफ में बहुत तरक्की करें। और अभी हम बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। और आज की वीडियो हम लोगों को रिकमेंड की है विजय कुमार ने, और उन्होंने बोला था कि आप लोग नॉर्थ साइड बहुत ज्यादा देखते हो, एज यूजुअल जो हम बात करते हैं थोड़ा सा साउथ साइड भी देखिए, बहुत खूबसूरत है। तो वीडियो का टाइटल है टॉप 9 डेस्टिनेशंस इन द वेस्टर्न घाट्स हिल स्टेशन इन द वेस्टर्न घाट्स। तो चलिए देख लेते हैं वेस्टर्न घाट और फिर हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि हम लोगों को कैसे लगे। लेकिन उससे पहले इस वीडियो का, इस चैनल का ओरिजिनल लिंक जो है आपको हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें इनके चैनल को। उसके अलावा मैं दूसरे चैनल का लिंक, इंस्टाग्राम का लिंक भी हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें। तो चलिए देख लेते हैं वीडियो। वेलकम टू द लश वेस्टर्न घाट्स व्हिच इज अ यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट एंड वन ऑफ द 8 हॉटेस्ट बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट्स इन द वर्ल्ड। स्प्रेड ओवर 1600 किलोमीटर्स इन वेस्टर्न इंडिया, द वेस्टर्न घाट्स राइज फ्रॉम नॉर्थ ऑफ मुंबई टू द टिप ऑफ तमिलनाडु। Kodaikanal. One of the top hill stations in South India, Kodaikanal is known for its scenic beauty. Set amidst dense forests and enchanting waterfalls in the Dindigul district of Tamil Nadu, it surrounds the beautiful Kodaikanal Lake. Man-made. Visit the vibrant gardens of Bryant's Park, the massive pillar rocks, and the many picturesque churches in the city. Kunur. Just 20 kilometers from its more illustrious and popular neighbor, Ooty, Kunur is nestled amidst the magnificent Nilgiri Hills. It is blissfully non-commercialized and tourists usually visit it from Ooty as a day trip. Apart from soulful wandering amidst the vast tea estates, there are plenty of other places to see in this quaint hill station. Ooty. In the lap of the Nilgiri Hills and in the state of Tamil Nadu lies Ooty. Also known as Udhagamandalam, this hill station is famous for the heritage toy train that runs to the nearby smaller hill station of Kunur. Travelers can also enjoy the botanical gardens, Duda Betta, Avalanche Lake, Paikara Lake, the surrounding Nilgiri Hills and St. Stephen's Cathedral. Mahabaleshwar. Whether it is forest or beaches, waterfalls or green hills, lakes or caves, Mahabaleshwar has it all. Located in the mountain range of the Western Ghats, Mahabaleshwar is home to numerous evergreen forests in India. Some of the must-visit spots here are Lingmala Waterfall, Elephant's Head Point, Vena Lake, Mahabaleshwar Hill Station, Connaught Peak, and Catholic Church. Mollam, another gem in the lap of the Western Ghats. Mollam is a tiny hamlet situated in the state of Goa that is known for its diverse wildlife and river cascades. This little village is situated near the border with Karnataka in the foothills of Sayadri Mountain Range and is the primary entry point for Bhagwan Mahavir Sanctuary and Mollam National Park. Dandeli. This quiet town in North Karnataka is a go-to destination for adventure lovers. Okay. The thick forests offer a variety of flora and fauna to explore through treks or wildlife safaris. However, the most popular activity here is whitewater rafting. Hurdle down 12 kilometers of the gushing Kali River to get your heart racing and an adrenaline fix that'll last for days. Valparai. Nestled in the Annamalai Hills, the jaw-dropping landscapes of Valparai make it a popular weekend destination from Chennai. You can take a safari through the Annamalai Tiger Reserve or explore some of the many waterfalls nearby. Also be sure to check out the many tea plantations in and around the town. Yeah, I think tea. Munnar. Munnar is a town and hill station located in the Idukki district, Kerala. Nestled in the mighty Western Ghats mountain ranges, Munnar is also known as Kashmir of South India and known for being an amazing honeymoon destination. Tea plantations, forests, wildlife, valleys and mountains make Munnar an attractive scenic beauty. Coorg. It is one of the most popular hill stations in the state Karnataka. Coorg is also known as the Scotland of Southern India.
It is famous for its abundant greenery, hilly slopes covered in coffee plantations, wildlife and waterfalls. Nagarhole National Park, Raja Seat, Abbey Falls, Nisargadhama Irukku Falls, Madikeri Fort are just some of the destinations that are worth the visit. Don't forget to like this video. अगर मैं बात करूँ आज की वीडियो की तो इससे पहले भी हमने जो है काफी ज्यादा हिल स्टेशन देखे हैं, लेकिन अगर हम बात करें साउथ की, खासतौर पर अगर हम महाराष्ट्र की बात करें, तो हमने इससे पहले मलशेज घाट देखा था, बहुत खूबसूरत था, खासतौर पर वहाँ पे जो आबशारें थी वो बहुत अच्छी लग रही थी। फिर उसके बाद अगर बात करें वहाँ पे जो मानसून का जब सीजन आता है या बारिश होती है तो वो बहुत खूबसूरत जगह लगती है। पता है एक और चीज ये कि वहाँ पर आप जब जाते हो, आप लोगों को तो पता होगा जिन लोगों ने देखा, लेकिन बाद में हमारे साथ जो पिक्चर्स हमारे साथ शेयर की हमारे फ्रेंड्स ने, इतना वो अच्छा था कि वहां पर जब आप जाते हो तो आपको बादल इतने नीचे आए होते कि आपको गीला गीला लगता है, इतना खूबसूरत है। और फिर उसके अलावा एक वीडियो किसी ने शेयर किया था मलशेज घाट का ही, जिसमें बारिश हो रही थी और टनल के नीचे लोग, बहुत खूबसूरत व्यू था। लेकिन वाकई में अगर हम आज की वीडियो की बात करें और जो टॉप डेस्टिनेशन हम लोगों ने देखी है, बहुत खूबसूरत, वाकई सही बात है। सीरियसली मैं बोलती हूँ हम हर एक नई वीडियो में एक नई साइड और एक नई खूबसूरती देखते। बिल्कुल, अगर बात करें ना, मोस्टली जो है लोग कहते हैं नॉर्दर्न एरियाज जो हैं या नॉर्थ वाले जो पहाड़ है जिन्हें हिमालयस कहते हैं, वो ज्यादा खूबसूरत है, लेकिन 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 वही ना, अगर बात करें ना यहाँ पे अगर साउथ के पहाड़ों की बात करें तो साउथ के पहाड़ जो है बहुत ज्यादा ग्रीन, वो इस तरह बने हुए हैं कि आपको ना देख के इंटरनल हैप्पीनेस जो होती है वो मिलती है। खास तौर पे यहाँ पे मैं एक जगह की बात करना चाहूंगा जिसका नाम है ऊटी। ऊटी, हाँ, वैसे पता है लास्ट टाइम पर हम लोगों ने एक वीडियो देखी थी, आई थिंक हम लोगों ने महाबलेश्वर देखा था, और उस टाइम पर आई थिंक ऊटी का भी जिक्र हुआ था, और तब हम लोगों को पता चला था कि ये साउथ साइड पर है। बिल्कुल, उससे पहले हम लोगों को आइडिया नहीं था। सिर्फ आई थिंक जितने भी टॉप डेस्टिनेशन है उनमें से हमने एक ही विजिट किया है थ्रू वीडियोस, बाकी सारे हमारे लिए नए थे, लेकिन बहुत खूबसूरत। जैसे कि टॉय ट्रेन, मौसम बोल रहा था कि इंडिया काफी ज्यादा टॉय ट्रेन है, स्टेशन देखो काफी खूबसूरत। अच्छा, स्टेशन की बात करें, सॉरी आपको इंटरप्ट कर दिया, वो जो है ना इस तरह के बने जैसे ब्रिटिश इरा के ना, उन्होंने स्ट्रक्चर अभी तक मेंटेन रखे, वैसे बना तो ब्रिटिश इरा का ही होगा, लेकिन उन्होंने जिस तरह मेंटेन रखा हुआ है ना वो बहुत खूबसूरत है। लेकिन मैं ऊटी की बात करता, ऊटी जो है एक चीज के लिए बहुत फेमस है, मूवीज में आता, मुझे ये पता है मूवीज में आता, लेकिन हॉरर मूवी, लेकिन एक खास मूवी के लिए बहुत फेमस है, वो मुझे पता है, राज मूवी के लिए, वहां से ही तो हम लोगों को ज्यादा ऊटी का पता चला था, ऊटी का। लेकिन जैसे कि मतलब जो सेकंड लास्ट था जिसको मनार केरला बोला जाता है, उसको कश्मीर बोला जाता है साउथ का, बिल्कुल इतना खूबसूरत है। और वहां पर आई थिंक वो टी प्लांटेशन भी होती है, और वो नजर भी आ रहे थे बाघ, बहुत खूबसूरत लग रहे थे। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट वाला था उसका नाम था कूर्ग है ना, कूर्ग कर्नाटका, वो भी बहुत खूबसूरत था। अच्छा, मुझे एक चीज बहुत अच्छी लगी कि वो जिस तरीके से एक गांव दिखाया गया था ना, विलेज, और स्पेसिफिकली वो एक ही जगह पर बना हुआ घर भी एक जैसे हैं, वो बहुत खूबसूरत लग रहा था। वैसे अगर बात करें ना यहाँ पे टी प्लांटेशन की, तो इंडिया जो है वो काफी ज्यादा फेमस है पूरी दुनिया में चाय डिफरेंट टाइप्स की। वैसे हम अगर यहाँ पे बात करें ना, हमें से दो किस्म की चाय का पता था, या तो ग्रीन टी या वो टपाल लिप्टन जो होती है। लेकिन अभी हम नहीं, यहाँ पे जब हम लोग ने वीडियोस देखी है उसके बाद मुझे पता चला, जैसे अगर हम लोग अदरक वाली चाय पीते हैं वहाँ पर अदरक वाली चाय, फिर एक मसाला चाय होती है, यहाँ पर भी होती है, आई थिंक उसमें दालचीनी वगैरह डलती है, उस तरह का कुछ आई थिंक नहीं। लेकिन मैं पत्तियों की बात कर रहा हूँ ना, कि जैसे पाकिस्तान में जो है कावा जो है वो या तो ग्रीन टी का होता है या दूसरी लिप्टन टी का होता है। लेकिन अगर दुनिया के दूसरे कंट्रीज की बात करें, मैं जहाँ पहले जॉब करता था मुझे अच्छी तरह याद है, वो जो है ना जो हमारे ओनर थे वो श्रीलंका गए थे, तो वहां से जो है ना वो पांच छह डिफरेंट डिफरेंट जो है ना वो लेके आए थे, वो पत्तियां लेके आए थे, कावे हम बना बना के बहुत पीते थे। मुझे लगता है पाकिस्तान में तो चाय मतलब वो टी गार्डन है ही नहीं है, प्लांटेशन होती है, सारे इम्पोर्ट ही करते, क्योंकि मैंने तो ऐसे कोई बाग नहीं देखे। और दूसरी चीज, यहाँ पर मौसम जैसे बात कर रहे थे कि नॉर्थ साइड के जो पहाड़ है वो वाकई में डिफरेंट है, बट हमेशा मैं एक चीज बोलती
होती है कि हर जगह की खूबसूरती ना डिफरेंट लेवल की होती है. लाइक अगर हम लोग भी जैसे नॉर्दर्न एरियाज में जाते हैं, अगर हम मरी तक जाएंगे तो मरी में पहाड़ थोड़े और तरह के मिले, लेकिन अगर हम उससे आगे चले जाएंगे जैसे हम नारायण का गांव जाते हैं और तरह की खूबसूरती है वहां पर. और इसी तरीके से जैसे हम लोग साउथ के डिफरेंट मतलब हिल स्टेशन देखे हैं, इनके भी मतलब बहुत खूबसूरत. देखे ना जो हमने जो है वो जुको वैली जो हमने देखी थी, उसके अगर पहाड़ों की बात करें तो वो भी डिफरेंट है. यानी कि अगर इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के डिफरेंट डिफरेंट पहाड़ों की बात करें ना, हर एक की अपनी खूबसूरती है और हर एक का जो है ना एक वो अपना ही स्ट्रक्चर है उसका. इसके अलावा हम लोगों ने भीमशंकर इको पार्क देखा था, वो भी बहुत खूबसूरत था. और सबसे अच्छी चीज मुझे ये लगती है कि गवर्नमेंट ने जितने भी हिल स्टेशन है वहां पर कुछ ना कुछ ऐसा इंतजाम किया हुआ है जिनके टूरिज्म जो सा वहां पर और ज्यादा प्रमोट हो. जैसे कि हम लोगों ने महाबलेश्वर में देखा था, वहां पर एक ऐसी वो रॉक ऐसी थी जो कि एलिफेंट की तरह वो मतलब लगती है दिखने में एलिफेंट की तरह, लेकिन ये है कि हाँ ओवरऑल देखने का बहुत मजा आया. एंड अभी मेरा दिल है कि हम लोग वन बाय वन इन सबको और ज्यादा यू नो एक्सप्लोर करें और क्या है इनकी, क्योंकि ये तो एक सिर्फ ओवरव्यू था कि टॉप डेस्टिनेशन कौन. बिल्कुल. आप लोगों में से कौन कौन इन जगहों पर गया हुआ है हमें जरूर बताइएगा, हमारे साथ अपनी ओपिनियंस शेयर कीजिएगा, अपने एक्सपीरियंस शेयर कीजिएगा. अपने फ्रेंड्स के साथ गए थे, फैमिली के साथ गए थे, क्योंकि देखने में तो बहुत खूबसूरत और वाकई में मन करता है कि हम लोग वहां जाएं. और जो मौसम एक बात बोला जुको वैली, वाकई में वो पहाड़ भी ना आई थिंक उनको भी आप नहीं भूल सकते, वो इतने खूबसूरत है. वेल ये तो थी हमारी आज की वीडियो, होपफुली आपने एंजॉय की होगी. इसी के साथ अब हमें ज्यादा हमारे वीडियोज का लाइक, हमारे चैनल videos karein and keep us in your prayers. Till then, goodbye.